हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब ठीक होंगे। आज हम लेके आए हैं आपके लिए एक ख़ास देसी नुस्खा। तो सभी का स्वागत है मेरे चैनल इस अदिति's किचन में। ये देसी नुस्खा बहुत ही अमेजिंग है। तो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे जिंजर की कैंडी। ये जिंजर की कैंडी सर्दी खांसी जुकाम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और जो न्यू लोग हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कैंडी बनाना, जिसके लिए मैंने यहाँ पे 100 ग्राम जिंजर लिया है और 200 ग्राम यहाँ पे मैंने गुड़ लिया है। गुड़ को इस तरह से छोटा छोटा कर लिया है और कोटिंग के लिए मैंने यहाँ पे शुगर पाउडर का यूज़ किया है। और यहाँ पे मैंने हनी लिया है और ये ब्लैक पेपर पाउडर लिया है 1 टीस्पून। 1 टीस्पून मैंने यहाँ पे ब्लैक सॉल्ट लिया है। कैंडी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे इन सबको लिया है। अब इस जिंजर को हम रोस्ट करेंगे गैस पे। यहाँ पे मैंने एक जाली लिया है, जाली के ऊपर अदरक को रख दिया है। इसी तरीके से इसको रोस्ट करेंगे और इसको पलटते रहेंगे कि ये चारों तरफ अच्छे से भुन जाए। देखिए जिंजर पूरी तरीके से रोस्ट हो चुका है, अच्छे से भुन गया है। अब हम गैस फ्लेम बंद कर देंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे जिंजर का सारा छिलका निकाल लिया और इसको अच्छे से मैंने वॉश कर लिया। अब इसके छोटे छोटे टुकड़े करके इसे मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसको फाइन हम पीस लेंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ अदरक को पीस लिया है। इतना फाइन पीसा है यहाँ पे मैंने। और अब एक फ्राई पैन लेंगे। फ्राई पैन में हम 2 टीस्पून देसी घी डालेंगे। देसी घी गरम होने देंगे। जब देसी घी गरम हो जाएगा तब इसमें जिंजर ऐड कर देंगे, जो मैंने पेस्ट बनाया था। और इसको 1 से 2 मिनट के लिए हम भून लेंगे अच्छी तरीके से। मीडियम फ्लेम पे ही भूनेंगे जिंजर को, जिससे अच्छे से ये भुन जाए। जिंजर का पेस्ट थोड़ा सा टाइट है इसलिए ये चिपक रहा। अगर ये पतला होता तो चिपकता नहीं। मैंने यहाँ पे पानी का यूज़ नहीं किया है इसलिए चिपक रहा है। जिंजर पूरी तरह से मेरा रोस्ट हो गया। अब इसमें हम ऐड कर देंगे गुड़। गुड़ को हम मेल्ट करेंगे, धीमी आंच पे ही करेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं करेंगे वरना नीचे से जलने का डर रहेगा। ये देखिए मेल्ट हो गया है मेरा गुड़। अब इसमें हम ऐड कर देंगे 1 टीस्पून हनी, शहद, और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च का पाउडर 1 टीस्पून और 1 टीस्पून काला नमक ऐड करेंगे और इन दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे पेस्ट में। मैंने यहाँ पे वाइट सॉल्ट का यूज़ नहीं किया है, सिर्फ ब्लैक सॉल्ट का यूज़ किया है। और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे मीडियम फ्लेम पे और जब तक इसको चलाते रहेंगे जब तक ये थिक ना हो जाए। अब इसमें ऐड करेंगे 1/2 टीस्पून हल्दी। हल्दी बहुत ही अच्छी होती है, एंटीबायोटिक होती है। ये खांसी के लिए, सर्दी के लिए बहुत ही अच्छी होती है। जैसे हनी होता है बहुत एंटीबायोटिक, उसी तरीके से। और इसको इस तरीके से हम पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए लगभग मेरा पेस्ट बन गया है। अब गैस फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे कुछ देर के लिए। इसे हम किसी और प्लेट में निकाल लेंगे जिससे जल्दी ठंडा हो जाएगा। अब बनाते हैं कैंडी, जिसके लिए मैंने अपने हाथों में
घी का यूज़ किया है, जिससे ये कैंडी हाथ में चिपकेगी नहीं। थोड़ी थोड़ी सी ली है और ऐसे इसको गोल गोल सी कैंडी बना लेंगे और इसके ऊपर हम शुगर की कोटिंग करेंगे इस तरीके से। आप देख सकते हैं। आप कैंडी कैसे भी बना सकते हैं, छोटी बड़ी। मैं थोड़ी सी बड़ी बना रही हूँ, आप छोटी भी बना सकते हो। ये देखिए, इसी तरीके से हम सारी कैंडी बना लेंगे एक एक करके और शुगर की कोटिंग सब पे हम करेंगे। ये देखिए सारी मेरी कैंडी बन गई हैं। इस कैंडी को आप एयर टाइट डिब्बे में 1 महीने तक रख सकते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें, जिससे आने वाली सारी नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। थैंक यू।